हुआ कि यानी एक दो पक्षी रागना दिया नहीं नहीं कोई कहीं के पाले जानवर ने फूड वाला जीवन बंद कर दी नहीं नहीं तो ना भाई मैं बावड़ा ऑलरेडी बड़ी पिंडी गार्डन भी दिखा दें गार्डन साके मांगी भी तो आनी हां थे आ जाओ बुलाई और साके पप्पी आ जाओ खाओ नहीं ना ओपन को सुबह निकल जाए बात है किसी खाएं भी क्या बत्तख है बढ़िया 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 ये तो देश नौक में मिल रहा तो इवान बान शुभ मानना ये बड़ा वाइट क्यों आ गए देश नौक में दर्शन हो गया तो बहुत शुभ मानना अच्छा बोलो हाँ तो पकड़ ले तो पकड़ मान ले मैं पकड़िया करा नहीं तो बाहर गार्ड में ले बस मगर लायो चल पैसा भी मैं ठीक है हेलो आओ मैं न्यूज़ दे रही हूँ भाटी बात हूँ बात सीरियस कर लियो हाँ भाई साहब क्या बात कौन से आजा मामा आजा तारा भी आ तारी हुआ को नहीं खड़ी बटे ले जा थोड़ा डोली कम दूर ले जा यहाँ पे डोली कर ले चले ऐसे को नहीं कबूतर ऊपर खुला बैठे रे वहां ले कबूतर नहीं बैठे बाकी ले उड़ता भी लो ठीक है लीजिए तो भाई साहब लगा दिलचस्पी है रुचि बस मान लीजिए मान लीजिए तो लीजिए मान जो हाथों पकड़ उठावा भी किलो उठाता किलो थोड़ा ले गया पाड़ पाड़ कोई बात में चल वे सुबह और मैं का इंटरव्यू दूंगा जब बड़ा हो तो अप्रैल में भाई साहब रहे हां इंटरव्यू लेके बिठा दो एक बार में बात ठीक है दिल्ली ना होएगा तुम मस्त के बनाऊं ऊपर सीधा हो बात एक दिन खा लो दान डाले रहे बाकी कहाँ चला देख लेगा साहब मुझे बार गाड़ी चार पांच मिनट में 100 है मैंने तुम पानी काट सकता हूँ सर की गाड़ी कोई मायना मजा है